मशीन में लॉन्ड्री करने के बाद भी लॉन्ड्री का रिजल्ट आता है गंदा, मतलब आपका वॉशिंग मशीन बहुत ज्यादा गंदा हो गया है। अब जरूरत है वॉशिंग मशीन को डीप क्लीन करने का। डीप क्लीन करने के लिए वॉशिंग मशीन का बाहर का बॉडी को तो क्लीनर से स्प्रे करके वाइप कर ही लीजिएगा, साथ ही साथ वॉशिंग मशीन का फिल्टर को भी क्लीन कर लीजिएगा। सिर्फ फिल्टर नहीं, आपको ड्रम भी क्लीन करना पड़ेगा। फिल्टर को क्लीन करना बहुत ही आसान है। फिल्टर को आपको खोल के क्लीन कर लेना है ब्रश के हेल्प से, और जैसे ही आपको लगे फिल्टर क्लीन हो गया है तो फिक्स भी कर देना है। फिर आपको करना है ड्रम क्लीन। वर्लपूल का वॉशिंग मशीन का सुपर मॉडल का ड्रम खुलता नहीं है, तो ड्रम का ये कवर को खोलिएगा। वॉशिंग मशीन ड्रम क्लीनिंग पाउडर के थ्रू वॉशिंग मशीन का ड्रम को क्लीन करिएगा। ड्रम क्लीन हो जाने के बाद देखिएगा ड्रम के ऊपर इतने सारे गंदगी आ जाएगा, मतलब आपका वॉशिंग मशीन का ड्रम क्लीन हो गया। तो 3 बार नॉर्मल पानी से भी स्पिन कर लीजिएगा। अब देखिए फाइनल क्लीनिंग रिजल्ट। अब लॉन्ड्री करिएगा, सारा लॉन्ड्री क्लीन होगा।